Press the bell icon on the YouTube app and never miss another. नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका डिजिटल सासू माँ में। मैं सुनीता सक्सेना। आज मैं घरेलू छोटी छोटी टिप्स आपके सामने लाई हूँ और हमारे किचन से ही इतनी बीमारियों का इलाज निकलता है और कई चीजें सौंदर्य का भी हमारे किचन से ही निकलता है। तो आज मैं छोटे छोटे टिप्स आपको बता रही हूँ। तो चलिए, सबसे पहले मैं बताऊंगी कि अधिकतर हमारा सिर दुखता रहता है, तो घर की चीजों से मैं कैसे उसको दूर करें तो मैं बताना चाहूंगी। तो चलिए मैं बताती हूँ कैसे उसको करते हैं दूर, सिर दर्द को दूर कैसे करते हैं। एक खाली बाउल में देखिए मैं पानी लिया है और मैंने ये फ्रिज में से बर्फ निकाला है और ये बर्फ थोड़ा ज्यादा मात्रा में मैंने लिया है। 2 ट्रे का बर्फ मैंने ले लिया है और देखिए इसमें पूरे में बर्फ हो गया और थोड़ा सा मैं डालूंगी इसमें गुलाब जल और दोनों हाथों को देखिए। और देखिए हमारे सिर की नसें हैं, उसमें बहुत आराम मिल रहा है और ठंडक होने से और सिर का दर्द कम हो रहा है। और इसको बार बार ऐसे ऊपर नीचे करेंगे। देखिए ऐसे आप देखिए आपके शरीर की गर्मी और वो कितनी जल्दी निकल रही है और थकान भी आपकी दूर हो रही है। करिए, आप भी करिए। ऐसे 5 मिनट तक ऊपर नीचे ऐसे करेंगे। मित्रों, इससे सिर दर्द इतनी जल्दी आसानी से दूर होता है और कोई दवाई गोली खाने की ज़रूरत नहीं है। आपको कुछ रेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ आप एक खाली बाउल में पानी लीजिए, उसमें बर्फ़ की 2 ट्रे, आप बर्फ़ जितना सहन कर सकते हैं उतना बर्फ़ लीजिए और देखिए आप ऐसे बार बार। और मेरा जो सिर दर्द हो रहा था बहुत कम हो गया है और बर्फ़ भी पिघल गया है। अब मैं इसको हटा देती हूँ और हाथ को पोंछ लेती हूँ। मित्रों, आपको जुकाम हो जाता है और वो जाने का नाम नहीं ले रहा है और आप इतने ज़्यादा परेशान हैं जुकाम से, इतनी गोलियां खा रहे हैं, दवाई खा रहे हैं, पर आपको कोई अंतर नहीं आ रहा है। तो मैं आपको छूम अंतर घरेलू उपाय बताऊंगी जो तुरंत ही आपको फ़ायदा हो जाएगा। तो देखिए, ये मैंने एक प्याज लिया है, ये प्याज है और छिलके सहित ही इसको मैं बीच में से 2 टुकड़े करूँगी। देखिए ये मैंने ये 2 टुकड़े कर लिए और आप घर में जो भी आपका पुराना मोजा पड़ा है तो उसको ले लीजिए। तो मैंने ये पुराना मेरे पास मोजा पड़ा था, इसमें मैंने इसको ले लिया है और इसके अंदर इसको देखिए ऐसे डाल रही हूँ। अब ये पाँव के तलवे में पहन के मैं बताती हूँ। देखिए प्याज को मैंने पुराने मोजे में करके ये पाँव में पहना दिया है और तलवे में वो जो प्याज का आधा भाग है एक तलवे में है और दूसरे तलवे में दूसरा, और इसको हम 1 से 2 घंटे रखेंगे। आप देखिए आपका सर्दी जुकाम और बुखार कितनी जल्दी स्पीड में जाता है। आप जरूर करिए घरेलू उपाय। मित्रों देखिए, हम नए जूते चप्पल पहनते हैं, सैंडल पहनते हैं तो हमारे पैर जूते काट लेते हैं, बोलते हैं ना जूते काट लेते हैं, और उतनी जगह लाल हो जाती है और कितनी बार पक भी जाती है और हमारी स्किन झुलस भी जाती है, छिल जाती है, तो और दिक्कत आती है चप्पल पहनने में। तो मैं एक सरल घरेलू उपाय बता रही हूँ कि देखिए ऐसे टमाटर आप लीजिए और टमाटर को बीच से काटिए। देखिए ऐसे काटिए इसको। और ये है ना, ये हल्दी देखिए एंटी ऑक्सीडेंट होती है और इसमें अपन को कोई भी क्रीम या कुछ लगाने की ज़रूरत नहीं है। ये उस भाग में आप लगाइए जहाँ आपको घाव हो गया है, जूते आप काटे हैं, और करके एक पट्टी जैसे आप बांध दीजिए और आप देखिए 2 दिन में ही आपकी स्किन एकदम पहले जैसी हो जाएगी और आपका नया जूता आसानी से पहन सकते हैं। देखिए हमारे घर में किचन में कितने काकरोच हो जाते हैं, बाथरूम में हो जाते हैं, अलमारियों में काकरोच हो जाते हैं और कितनी दवाई डालने के बाद भी वो दूर नहीं भागते हैं। तो उनको भगाने के लिए एक घरेलू सरल उपाय मैं बता रही हूँ, प्याज। तो देखिए प्याज को मैंने ये कद्दूकस कर लिया है और एक खाली बॉटल ली है। देखिए ये खाली बॉटल मेरे पास पड़ी थी, मैंने ये खाली बॉटल स्प्रे की ले ली है
और इसमें ये कद्दूकस करा हुआ और प्याज के जो खुशबू आती है उससे कॉकरोच बहुत जल्दी भगते हैं, तो इसको मैंने इसमें डाल रही हूँ। और इससे स्प्रे करने से आप देखिए कॉकरोच कितनी स्पीड में भगते हैं। और थोड़ा मैं कपूर लूंगी। कपूर की खुशबू भी कॉकरोच को पसंद नहीं आती है, तो थोड़ा सा मैं ये देखिए ये डाल रही हूँ इसमें। और इसको अच्छे से इसका ढक्कन लगा दूंगी। और इसको अच्छे से देखिए प्याज के और कपूर को अच्छे से मिक्स करूंगी। और देखिए अभी जहां भी कॉकरोच होगा आप इसको जरूर ऐसे डालिए। और रात को आप स्प्रे करिए और सुबह देखिए आपको कितने कॉकरोच मारे पड़े मिलेंगे। देखा मित्रों, ये छोटी छोटी हमारी जो किचन से निकली हुई चीजों से घर में कितना फायदा मिलता है। सौंदर्य में देख लिए, घर में देखिए, कोई भी चीजों में देखिए। आज हमारा सिर दर्द का मैंने बताया, कॉकरोच का बताया, बुखार का बताया। तो ऐसे कई चीजों का इलाज हमारे घरेलू उपाय हैं जिनका हम उपयोग करें तो उससे बहुत फायदा मिलता है। तो आपको मेरा वीडियो कैसा लगा तो जरूर इसमें कमेंट्स बॉक्स में आप जरूर लिखिए। इससे जो भी फायदे हुए हैं कमेंट्स बॉक्स में लिखिए और मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।